नमस्कार दोस्तों, NTV Motivation YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों पती और पतनी एक परिबार के दो पहिये माने जाते हैं कहते हैं कि दोनों के आपसी तालमेल से परिबार नाम की गाड़ी चलती है किसी पतनी का उसके पती के जीवन पर विशेश महत होता है कहा जाता है अगर पतनी सवभा गिशाली है तो पती का जीवन खुद बाखुद खुशाल हो जाता है लेकिन अब गुणोबाली पतनी घर के साथ ही पती के खुशाल जीवन को नरक बना सकती है दोस्तों चारक की नीती के अनुसार जिस इस्त्री में ये पांच गुड होते हैं वो अपने पती के साथ हमेशा भाग शाली साबित होते हैं तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इनी पांच गुणो बाली इस्तरियों के बारे में जराविस्तार से बताएंगे दोस्तों कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों नीती शास्त्र के अनुसार ऐसी इस्त्री जो धर्म के रास्ते पर चलते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाती है यानि जिस इस्त्री की ईश्वर पर आस्था हो उसके घर में हमेशा खुशाहाली आती है ऐसी इस्तरी के पती हमेशा खुशाल रहते हैं दोस्तों चारक के जी कहते हैं जिस इस्तरी की सीमित इच्छाएं होती है उसका पती सवभाग शाली होता है कई बार महिलाओं की इच्छाओं को पूरा करने के लिए पती गलत काम भी कर जाता है ऐसे में उसके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती है अगर इस्तरी सीमित इच्छाओं और संतोस रखने बाली हो तो उसका पती खुशाल रहता है दोस्तों चारक के के अनुसार जिस इस्तरी में धैरे होता है वो हर परिस्तिती का सामना करने में सक्षम होती है और उसके पती को जीवन में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होती दोस्तों आचारे चारक के का मानना है जिस पत्नी को गुसा कामाता है उसके पती के जीवन में हमेसा खुशियां ही खुशियां रहती है दोस्तों चारक के जी के अनुसार जिस इस्त्री की बाड़ी में मिठास नहीं होती वो अपने पती को मुश्किलों में डाल सकती है अगर पत्नी की भाषा और उसकी बोली मीठी है तो उसके पती का जीवन हमेशा खुशियों से भरा रहता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तों मिलते हैं